अस्सलामुअलैकुम, क्या हाल है दोस्तों? सेहत तबीयत ठीक है? खैर चल है फिर तो साढ़े पियो सारा यूट्यूब चैनल इंजीनियर लोग आज ऐसा को लाहौर तो इलावा सारी लाहौर दी करावनी साकू दिल दी पाकिस्तान दा दिल है लाहौर शहर दी तो आज सैर करवेने अल्हम्दुलिल्लाह पाकिस्तान दे दिल दी सैर करवे सवेरे सवेरे इसको बिल्कुल कहते हैं आज लाहौर शहर दी तो सैर करवेने है। अरे फिर कितना जुलदे पियो केड़े केड़े जगह दे जगह दे सो ताकू जरूर दिखे सो तो हर जगह दसे सो हर जगह दिखे सो पुराना जगह नया जगह चिड़ियाघर मीनार पाकिस्तान बादशाही मस्जिद इन्हें के अलावा हाँ अल्लाह खैर करे सारे नाल रहा सो सारे चैनल को सब्सक्राइब करे सो लाइक करे सो नाल कमेंट भी दे सो और दोस्तों को भी करवे सो। रक्षा मिल गया अल्हम्दुलिल्लाह 60 रुपए की दे सहायता पहुंचायूं जय सही इन्हें ना यार डपलाट तुसा भी देख लो माशाल्लाह खूबसूरत जगह है ये भी ज़बरदस्त माहौल है बेहतरीन जगह है अस हूँ अड्डा प्लाट से पुज गए इतना वीडा बस का स्टॉप है खड़ते हैं वीडा बस असी वीडा बस दी तो सैर भी करवे सूँ अंदर वीडियो भी बने सूँ वल लगे जुलसूँ पहला जरा सारी पहली जगह केरी है जू पहली जगह है सारी ठोकर ते वेंदी कने असा वैसूँ दाता दरबार दाता साहब की ज़ियारत करे सूँ दुआ मंगसूँ थोड़ी भी अपनी भी ते उनके बाद असा जुलसूँ आज़ादी चौक की सैर करवे सूँ तो भट्ठा टिके सूँ कैद आजम का भट्ठा टिके सूँ तो सारे नाल रावणे सारे चैनल को सब्सक्राइब करने लाइक करने ते नाल कमेंट भी देने के सारी वीडियो तो किमें लगी है बाकी सारे नाल रहे वैसो जुलते हैं उन Gotta find my way to you, even though you're next to me. No matter what I do, your heart is drifting out of reach. Head underwater, I'm swimming harder, trying to keep this alive. Gotta find my way to you, now that our love has capsized. स्टेशन है माशाल्लाह लिफ्टर पे खड़े हैं जुलने पे ऑरेंज स्टेशन टिकट गिनते हैं टिकट के बाद पीछे लाहौर शहर दोस्तों सैर करेंगे टिकट ऑफिस है तो ऑरेंज ट्रेन की टिकट गिनते हैं ते उनके बाद इतो वैसों असा दाता दरबार स्टॉप ते उथा लासूँ तो कुछ शहर की सैर कर पीछे इसे ते आ गए हैं कुछ दोस्त तले रह गए ट्रेन भी आ गई है माशाल्लाह ट्रेन की सैर करने तो अल्हम्दुलिल्लाह ये ऑरेंज ट्रेन है ट्रेन पहुंच चुकी है अंदर बांधे हैं तो चक्कर लेने तो लाहौर का चक्कर लेने ऑरेंज ट्रेन है माशाल्लाह।
साहब इंजीनियर लोग माशाल्लाह हूँ असां कट्ठे आते हैं पहले असां सेल्फी घूमा से इवें ना बिल्कुल माशाल्लाह ज़बरदस्त व्यू ऑरेंज रहता दूजे स्टॉप पे आ गए। एक रिक्वेस्ट है सारे चैनल को सब्सक्राइब करे सो लाइक करे सो नाल कमेंट भी ज़रूर दसो सिर्फ तुम्हारी खातर। अच्छा दोस्तों असां हुण आ गए हैं अनारकली स्टेशन पे बाहर निकलते हैं माशाल्लाह ये पीछे तुसां देते पियो अनारकली स्टेशन है साढ़े इंजीनियर लोग खड़े हैं इन्हें दे शक्लें को देख के साढ़े चैनल को लाइक करे सो सब्सक्राइब करे सो कमेंट भी दे सो। अरे भाई जी लाहौर शहर के बारे तुम्हारा कुछ कमेंट दसे सो। खूबसूरत शहर है। अच्छा माशाल्लाह अनारकली स्टेशन है जंती असल लाहौर फिरे कन से जस्ट सिर्फ उतो तो चक्कर ले से मेरे मतलब जैसे वो आते हैं ना चाहे लाहौर नहीं देखियो जमिया नहीं आज जम दे पियो असल लाहौर आए दे पियो ते असल जमिया भी आज ही है आज जमियो इवें ना माशाल्लाह साडे नाल रासो सारी वीडियो को एंड तक देख सो लाइक करे सो कमेंट करे सो आज जम दे पियो तो सब आज जम दे पियो अगर लाहौर नहीं आ सकते साडी ये वीडियो देख सो चा असा हुण आ गयो मेट्रो स्टेशन ते इतो मेट्रो ते बस हूँ 5 किलोमीटर दूर है आज़ादी चौक ते वेंदे पे हैं तो कुछ जिमें के पीछे दिसदा पे असां जुलते पे हैं आज़ादी चौक ते आगे दोस्त इंजीनियर लोग सड़े खड़े पीछे तारे सामने हो वेंदे पैन इन्हें को मेल कने भला आगो तो कुछ दिखेंदे हैं कि आगो क्या क्या चीज़ें माशाल्लाह दोस्तों आ गए हैं दाता दरबार ते वज़ू करने पे माशाल्लाह दुआ मांगते हैं अल्लाह कबूल करे माशाल्लाह वज़ू की जगह है बहुत सारे दोस्त वज़ू कराने पर देख सकते हो तो सारे वज़ू की जगह है इंशाल्लाह बेहतरीन करीब चल के आ गयूँ बड़े पुरसकून मनाजर हैं माशाल्लाह दे पे और लोग मुख्तलिफ जगह तो आया वदन ज़ियारत करन दुआ करवावन कहीं को औलाद का मसला कोई बीमार कहीं को बिजनेस के मसाइल कहीं को कोई अल्लाह सारे मंजूर फरमावे। जी दोस्तों दाता साहब की दरबार की ज़ियारत की से माशाल्लाह बड़ा सुकून मिले बड़ा सबक मिले बड़ा इत्मीनान ते दुई भी कीतन से थोड़े वास्ते भी ते दोस्तों वास्ते भी ते अपने वास्ते भी काफ़ी सारे दुई कीतन से अल्लाह कबूल और मंजूर अता फरमावे माशाल्लाह। अगली वीडियो तो को सैर करवे सू मीनार पाकिस्तान आज़ादी चौक बादशाही मस्जिद दरबार दी ते सारी वीडियो को लाइक करे सो सब्सक्राइब करे सो कमेंट भी ज़रूर करे सो कि किमें लगे तो आपको सारी ये वीडियो माशाल्लाह। अल्लाह हाफिज़।